Good morning students, class 9th, subject English grammar. Today we are going to continue our chapter 7, connectors. Yesterday we read about connectors and I told you that there are two types of connectors, coordinating conjunction and subordinating conjunction. Today we are going to do subordinate conjunction. Subordinate conjunction. What's the meaning of subordinate conjunction? Yesterday we read about coordinate conjunction. कोऑर्डिनेट कंजक्शन में बेटा जो सेंटेंस है तो अपने आप में वो कंप्लीट होता है। एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से कनेक्ट करने के लिए हम एंड, और, दैट इनका यूज करते हैं, बट ईच सेंटेंस इज इंडिपेंडेंट इन इटसेल्फ। अपने आप में वो कंप्लीट है विदाउट एनी हेल्प। बट इन सबऑर्डिनेट कंजक्शन लेट्स सी व्हाट्स आर देयर। A subordinate conjunction join a clause to another clause। ठीक है, सबऑर्डिनेट कंजक्शन होता क्या है? ज्वाइन करता है ये एक क्लोज को अनदर क्लोज के साथ। Where one clause, एक क्लोज को अनदर क्लोज के साथ, मीनिंग है इसका एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस के साथ ज्वाइन करता है, उसका where one clause यानी कि वन सेंटेंस है जो सबऑर्डिनेट, यानी कि एक सेंटेंस सबऑर्डिनेट होता है, यानी कि डिपेंडेंट ऑन अनदर क्लोज। यानी कि एक सेंटेंस ऐसा होता है दैट डिपेंड ऑन अदर्स। एंड सेकंड सेंटेंस कौन सा होता है? प्रिंसिपल क्लोज। दूसरा होता है प्रिंसिपल क्लोज। यानी कि जब तक ये दो सेंटेंस ज्वाइन नहीं होते तब तक कोई भी मीनिंगफुल सेंस नहीं आती। इफ वी वांट टू मेक मीनिंगफुल सेंटेंस then we have to join two sentences। अगर हमें कोई मीनिंगफुल सेंस चाहिए तो उसके लिए अगर हम दो सेंटेंसेस को जोड़ते हैं दैट इज कॉल्ड सबऑर्डिनेट कंजक्शन। सबऑर्डिनेट कंजक्शन में टू टाइप्स के सेंटेंसेस होते हैं, एक तो होता है सबऑर्डिनेट सेंटेंस, एक होता है प्रिंसिपल क्लोज। दो क्लोज होते हैं, सबऑर्डिनेट क्लोज और प्रिंसिपल क्लोज। प्रिंसिपल क्लोज अपने आप में कंप्लीट होता है, सबऑर्डिनेट क्लोज होता है जो उसको सेंटेंस कंप्लीट करने के लिए प्रिंसिपल क्लोज की हेल्प की जरूरत होती है। एग्जांपल देखिए आप यहाँ पर सबऑर्डिनेट क्लोज होते कौन कौन से हैं? आफ्टर, व्हाइल, बिकॉज, इट, अंटिल, व्हेन, सिंस एक्सेट्रा। दे आर डिफरेंट टाइप ऑफ सबऑर्डिनेट कंजक्शन। एग्जाम्पल देखिए, मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ। आई विल कम, आई विल कम, मैं आऊंगा, ब्रैकेट यहाँ आप सोचिए कुछ भी नहीं है। इफ यू इनवाइट मी, अगर तुम मुझे इनवाइट करोगे। देखिए इसमें कंप्लीट सेंस कोई सी की भी नहीं है। आई विल कम, मैं आऊंगा, कब आएगा, कैसे आएगा, क्यों आएगा, कुछ भी नहीं बताया गया। यू इनवाइट मी, तुम मुझे इनवाइट करोगे। तो अगर हम इसके साथ इफ का यूज करें, अगर हम यहाँ कंजक्शन इफ लगाते दैट इट विल बी मीनिंगफुल सेंटेंस। आई विल कम इफ यू इनवाइट मी, मैं आऊंगा अगर तुम मुझे इनवाइट करोगे। इसने क्या किया? सेंटेंस की सेंस को कंप्लीट कर दिया। सेकंड देखिए, वर्क हार्ड डैश यू शुड फेल, कड़ी मेहनत, क्या बना? मीनिंगफुल बना ही नहीं, मीनिंगलेस सेंटेंस बना। यू शुड फेल, फेल हो जाओगे, दिस सेंटेंस इज आल्सो मीनिंगलेस। इफ वी विल यूज लेस, वर्क हार्ड, कड़ी मेहनत करो, लेस नहीं तो यू शुड फेल, तुम फेल हो जाओगे। देखिए देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सबऑर्डिनेट क्लोज। हियर आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट 9 टाइप्स ऑफ सबऑर्डिनेट क्लोज। सबऑर्डिनेट क्लोज की मैं 9 टाइप्स के बारे में बताने जा रही हूँ। डिफरेंट टाइप के जो सबऑर्डिनेट क्लोज है, वेयर वी कैन यूज these subordinate clauses। First is of time। If you want to tell about the time, अगर कहीं पर टाइम की बात हो रही है तो वहाँ पर हम यूज करेंगे when, until, before, after, till, until, since और as, soon as long as। इन सभी वर्ड्स का यूज, these words indicate time। टाइम को शो करते हैं, लेकिन आपको देखना है सेंटेंस किस टाइप
विच वर्ड विल बी सुटेबल फॉर टाइम, किस कौन सा वर्ड टाइम के लिए यूज हो। व्हेन विल यू कम, तुम कब आओगे, तो यहाँ पे टाइम पूछा गया है तो यहाँ पे व्हेन का यूज हो जाएगा। बिफोर, कम बिफोर रिंगिंग द बेल, आना बेल के बजने से पहले, बिफोर रिंगिंग द बेल। देयर इज द, वी आर टॉकिंग अबाउट टाइम, तो हम टाइम के बारे में बात करते हैं, बिफोर आ जाए। तो इस तरह से आई एम वेटिंग हिम टिल इवनिंग, मैं उसकी इंतजार कर रही थी इवनिंग तक, टिल इवनिंग। तो जहाँ पे रात की बात हो जाए तो वहाँ पर इनवर्स का यूज होता है, बिकॉज दे शो टाइम। सेकेंड इज ऑफ प्लेस, व्हेन सब कंजक्शन शो प्लेस, जहाँ पर किसी भी सेंटेंस में हमें जगह का पता चले, वेयर यू लिव, वेयर आर यू गोइंग, wherever you reach here, wherever you go there, when, तो ये जो वर्ड्स हैं these words show place। थर्ड इज cause और reason, जो वर्ड्स cause और reason को शो करते हैं किसी भी सेंटेंस में, जहाँ आपको कोई कारण या रीजन दिखाया जाए। बिकॉज आई कांट कम टू स्कूल, बिकॉज आई एम लेट, कारण बताया गया ना यहाँ। सिंस आई रिच देयर, सिंस मॉर्निंग से पहले पहुंच जाऊंगी, वहाँ पे कारण बताया गया, रीजन बताया गया है। एज लॉन्ग एज दैट, तो ये वर्ड्स हैं आपके किसी रीजन को शो करने के। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट इज ऑफ पर्पस, जो वर्ड्स शो करते हैं योर पर्पस, व्हाट्स द पर्पस उद्देश्य। दैट, लेस्ट यू शुड फेल, वर्क हार्ड लेस्ट यू शुड फेल। सो दैट he can't come to school, so that he may go to visit fair, वो स्कूल नहीं आ सकता, so that ताकि वो जा सके visit fair में यात्रा करना। so that इसी पर्पस को शो करना है। फिफ्थ इज ऑफ रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंसेस, जो वर्ड्स कहीं के रिजल्ट को, कॉन्सिक्वेंसेस होता है परिणामों को शो करते हैं। that word is used to show result or consequences। Point 6 is of condition, कोई कंडीशन को शो करने के लिए, जैसे कि यहाँ if, unless, that, as if, whether, तो कंडीशन को शो करना, if you will come then I go with you, अगर तुम आए तो मैं तुम्हारे साथ जाऊंगी। अगला देखिए unless, he can successful unless he work hard, कि वो सक्सेसफुल नहीं हो सकता जब तक वो वर्क हार्ड नहीं करता। सेवंथ पॉइंट देखिए बेटा यहाँ पर ऑफ कंसेशन, जहाँ पर हमें कंसेशन की थोड़ी छूट चाहिए, जैसे although he is poor, although he is poor but he is helpful, although he is rich, he is बड़ा ही क्या है, कंजूस है, तो ऐसा कोई वर्ड आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। एक देखिए ऑफ मैनर, दैट वर्ड शो मैनर को शो करते हैं। एज, सो फार, अगर कहीं पर दीज वर्ड्स आर मेंशन इट मीन्स दे शो मैनर। कंपैरिजन, ये कंपेरिजन होता है तुलना, वेयर वी कंपेयर टू थिंग्स। देखिए देयर आर टू टाइप्स ऑफ कंपैरिजन। कंपैरिजन कहाँ पर होता है, कंपैरिजन ऑफ इक्वल डिग्री, अगर कोई इक्वली टैलेंटेड लोग हैं उनके बीच कंपैरिजन करना, उनके लिए कौन सा वर्ड यूज होगा, एज लॉन्ग एज राम, इतना लंबा जितना कि राम। लेस देन, नो लेस देन, दीज वर्ड्स आर यूज्ड फॉर कंपैरिजन ऑफ इक्वल डिग्री, यानी कि बराबर की क्षमता जिनके अंदर होती है। सेकंड देखिए कंपैरिजन ऑफ अनइक्वल डिग्रीज, जिनके बीच कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। वन इज मोर ग्रेटर देन अनदर, जहाँ पर एक ज़्यादा ग्रेटर है दूसरे से, दैट इज कंपैरिजन ऑफ अनइक्वल डिग्रीज। यहाँ पर इसके लिए वर्ड होता है दीज आर द टाइप्स ऑफ सबऑर्डिनेट क्लॉज। यू हैव टू राइट दिस sentences, these words in your fair notebook, and I am also going to give you an exercise. You have to write that exercise in
इन योर बुक ब्राविया विद पेंसिल। बेटा आप सारी चीज़ें अपने पेंसिल के साथ ब्राविया पर राइट करेंगे। इफ़ यू हैव एनी क्वेरी, इफ़ यू हैव एनी प्रॉब्लम, देन यू कैन कॉन्टेक्ट मी, you can call me and you can come to school at 9